अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो आज मैं आपको बताऊंगी एक बहुत ही प्यारा वजीफ़ा जो रिड्यूस करेगा आपके कफ़ को, जिसके लिए आपको चाहिए 40 to 45 रेज़न्स यानी कि किशमिश और 3 एलमंड्स। आपने इसको इंक्लूड करना है 3 एलमंड्स को 40 to 45 रेज़न्स में। आप चाहे तो किशमिश की मिकदार को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और आपने इन दोनों को ऐड करने के बाद, मिक्स करने के बाद इसमें 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़नी है। आप चाहे कोई सा भी दुरूद शरीफ पढ़ लो। और इसमें फूंकने के बाद आपने इसे खा लेना है। और खाने के बाद आपने 2 घंटे तक पानी नहीं पीना है। यह आपकी हर किस्म की खांसी को रिड्यूस करेगा। तो उम्मीद करती मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।